வந்துச்சுன்னா இப்போ இது போய் இப்போ நிற்கிதில்ல அது உள்ளே வந்து ஒரு பிளேயர் மாதிரி மறைக்கிறோம். இந்த பிளேயில் அடித்து ஃபுல்லாக உள்ளே போகிற மாதிரி புரியுது நான் சொல்கிறது. प्लाई இல்லைன்னா வெளியே போயிடும். प्लाईवुड कुछ और जीआई पाइप एक निकालो, वो ऊपर वाला वो निकालो, मुश्किल नहीं है। ऊपर वाला निकाल के रखो। नीचे डालो, नीचे डालो, उसमें डालो। हाँ पंप पकड़ो। जाओ ऊपर जाओ। दूसरा सामान किधर है? एक फेल बोर आता ना तो पूरा माल बाहर जाएगा। प्लाईवुड देके इसे ये करना पड़ेगा। का प्लाई कौन बारबेल प्लाई चाहिए? बाहर ही आता है पकड़े है। हां इधर प्लाई। मोटा प्लाई। पाइप का आगे रखो। हाँ ऐसे देखो। नहीं हम लोग रखेगा वीडियो। कैसे मालूम है? कैसे उधर रखा मालूम है? ये रखने के लिए नहीं है, थोड़ा माल गिरेगा नहीं बाहर। ये ऐसा बाहर साइड रखना। हाँ ऐसा बोला। इधर पाइप है ना, पाइप का आगे ऐसा रखो। माल अंदर गिरेगा ना, बाहर नहीं। इसलिए हल्का है, वॉल में गिर जाएगा, उसमें दिक्कत हो जाएगा। आराम से ये थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दो। थोड़ा हाँ ओके माल गिरे तो ये प्लाई रखो भाई है ना, उधर रखा है ना ऑलरेडी। प्लाई ले गया दे दो उसको दे दो।